जाला मैं करने एक फिंमस एक स्ट्रीट फोर सिखाने जाँ अम ऑगल्गी जिसके अखने है बिलकुर भी और का यूजरी करा है पाऊबजी में तरह काने के लिए अमने चाहिए Faith 5-6 आलो उदले हुए है, 7-8 टमेटो, 2 मीडियम साइज कैपसिकम, 1 बॉल पी, पाउबाजी मसाला, लेमन जूस, रेड चिली पाउडर, गार्लेक, ओल, सॉल्ट, एंड बटर 2 टेबल स्पून ओयल लेजिए, इसमें, हाफ ब्रीट बटर डालेंगे, बटर को थोड़ा सा मैंट होने में, इसमें 2 टी स्पून गार्लिक आट करेंगे, जो कि हमने ग्राइट करेंगे, ब्राइन किया है, इसको अच्छे से मिक्स करेंगे, इसको हलका सा लाइट ब्राउन होने दे, ज्यादा, ज्यादा ब्राउन ना होने दे, लाइट ब्राउन होने दे, अब हम इसमें, कैपसिकम डालेंगे, जो हमने चॉप्ट करके रखी है, अब हम इसमें, जो हमारे टमाटर है, साथ से आठ जो हमने टमेटोस काटके रखे हैं, वो आइट करेंगे, अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे, रमेटो और कैपसिकम को अच्छे, अच्छे से मिक्स करें, अब हम इसमें, इसी में हम आड करेंगे, टू टी स्पून, पाउग बाजी मसाला, 1 टी स्पून, रेट चिली पाउडर, और कॉमन सॉल्ट, इसको अच्छे से मिक्स कीजिए, यह पाउबाजी मसाला अभी इसलिए एड करा है, ताकि आपकी पाउबाजी को एक अच्छा भैतरिन फ्लेवर मिले, हम इसे तब तक पकाएंगे, जब तक हमारी टॉमेटोस जो है, वो गल न जाए, इस पाउबाजी में मैंने बिल्कुल भी अनियन का यूज नहीं करा है, इसकी प्रिप्रेशन में, आप चाहे तो उपर से सॉब कर सकते हैं, मैं इसमें औबले हुए मतर डालेंगे, इसको थोड़ा मिक्स करें अच्छे से, मतर डालने के बाद हमारे पास जो हमारे आलू थे उसको हमने मैश करें, आलू को अच्छे से मिक्स करें इसमें, अच्छे से मिक्स करें इसको हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है अच्छे से मिक्स कर दिया है अम हम इसमे आड करेंगे एक लास पानी इसको अच्छे से हिलाएं इसको अच्छे से हिलाएं इसको हम ओफ कर देंगे और इसे हैंड मिक्सी से ग्राइंड करेंगे अच्छे से ग्राइन हो चुकी है अच्छे से ग्राइन हो चुकी है अब हम इसमें अच्छे झाल लमन जूस तो टीसपूं 1-4 टीस्पून पाउंबजी मसारा हम और एड करें इसे बटर स्वच्छे से मिक्स करें सॉल्ट आप और एड कर सकते हैं टेस्ट करके और इसमें फ्रेश कॉरियंडर डालेंगे और इसको 10-15 तक हम दिमियाज पर पकाएंगे पाउंबाजी रेडी हो चुकी है पैन में हम बटर लेंगे और उसमें पाउंबाजी अब रेडी हो चुकी है आप इसे अनियन और लेमन के साथ सब्सक्राइब इस रेसिपी के डिटेल के लिए आप हमारे ब्लॉब को फॉलो के चुए जिसके लिंट के डिस्क्रिप्ट्चर नीचे देगई है पोड़ी हम चांँ